लर्न बर्ड्स नेम हिंदी एंड इंग्लिश। रॉबिन, जिसे हिंदी में भी हम कहते हैं रॉबिन। पीकॉक यानी मोर। पैरॉट यानी तोता। ओवेल यानी उल्लू। स्पैरो यानी गोरैया। डव यानी फाख्ता। कीवी यानी कीवी। पिगियन यानी कबूतर। किंगफिशर यानी रामचिरैया। स्वान यानी हंस। ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग। हैन यानी मुर्गी। क्रो यानी कौवा। ईगल यानी बाज।